दीपिका। स्वागत है आपका दीपिकाज़ अपनी रसोई ब्लॉग में। आज मैं लेकर आई हूँ क्रिस्पी कॉर्न वड़ा। बहुत ही अच्छी टेस्टी क्विक बनने वाली रेसिपी है। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। ये मैंने ले लिए हैं 1 कप स्वीट कॉर्नस। इनको अब मैं ग्राइंड कर लूँगी। कॉर्न्स को हम दरदरा ग्राइंड कर लेंगे, हमें ज़्यादा बारीक पेस्ट नहीं बनाना है इनका। ग्राइंड कर लिया है हमने। अब इसमें ऐड कर देंगे हम आधा कप ग्रेटेड कैबेज, 1 कप ग्रेट किया हुआ कैरेट, आधा कप बारीक चॉप किया हुआ प्याज। अब इसकी बाइंडिंग के लिए हम ऐड कर देंगे 2 चम्मच बेसन और इसमें ऐड कर देंगे 2 चम्मच राइस फ्लावर, चावल का आटा, जिससे बहुत ही अच्छा क्रिस्पीनेस। आधा चम्मच चाट मसाला, आधा चम्मच ब्लैक पेपर पाउडर, आधा चम्मच रेड चिली फ्लेक्स, आधा चम्मच सेसमे सीड्स सफ़ेद तिल, नमक स्वाद अनुसार, आधा लेमन जूस। यहाँ मैं ले लूँगी 5 से 7 करी लीव्स, जिनको मैं बारीक काट लूँगी। आप इसमें कोई भी वेजी स्किप कर सकते हैं या कोई भी ऐड कर सकते हैं। चाहे तो आप इसमें बारीक काट के हरी मिर्च भी डाल सकते हैं। अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इतना अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसको कि ये हल्का डो सा बन जाए। अगर आपको लगे कि ये थोड़ा सा अभी भी अच्छे से बन नहीं रहा है तो आप इसमें राइस फ्लावर या बेसन और ऐड कर सकते हैं। हाथों को अच्छे से ग्रीस कर लें और फिर इनको टिक्की का शेप दें। आप चाहें तो इनको किसी का भी शेप दे सकते हैं। चाहे तो आप इनको राउंड शेप बना सकते हैं वड़े का, चाहे आप इनको मोल्डर से, जो हार्ट शेप मोल्डर्स आते हैं या स्टार शेप मोल्डर्स आते हैं, बच्चों के लिए बना रहे हैं तो उनको बहुत ही डिफरेंट शेप्स अच्छे लगते हैं। तो इस तरीके से आप कोई भी शेप दे सकते हैं इनको। इसी तरीके से हम सारे वड़े बना लेंगे। यहाँ मैंने ले ली है कढ़ाई। कढ़ाई में तेल डाल लिया है मैंने। फ्लेम जो है हमारा वो मीडियम हाई पे है। तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इसमें मैं एक एक करके टिक्की डाल दूँगी। देखिए इस तरीके से। कढ़ाई में उतनी ही टिक्की डालें जितनी वो आसानी से सिक जाएं। ओवरलोड नहीं करें उसको, नहीं तो वो कच्ची रह जाएंगी। देखिए अब इसको हम लो मीडियम पे अच्छे से सेकेंगे ताकि ये अंदर से बिल्कुल अच्छे तरीके से सिक जाएं और ऊपर से बिल्कुल अच्छी क्रिस्पी हो जाएंगे। इस तरीके से इनको अलटते पलटते हम सेकते रहेंगे। फ्लेम अभी भी हमारा लो मीडियम ही है। हमने फ्लेम को हाई नहीं किया है बिल्कुल भी। जब तक ये अच्छे से अंदर से सिक नहीं जाएंगी हम फ्लेम को हाई नहीं करेंगे। देखिए अच्छे से सिक चुकी हैं ये। इनका कलर कितना अच्छा गोल्डन ब्राउन कलर आया है। अब इनको मैं उतार लूँगी प्लेट में। इसी तरह से हम बाकी वड़े को भी सेक लेंगे अच्छे से।
देखिए रेडी हैं हमारे क्रिस्पी कॉर्न वड़े। लग रहे हैं ना कितने टेस्टी और डिलीशियस। इसी तरीके से आप भी इनको बनाएं, खाएं और अपनी फैमिली मेम्बर्स को खिलाएं। और यहाँ आके मुझे ज़रूर बताएं कि कैसी लगी आपको ये रेसिपी। डू लाइक, शेयर, कमेंट एंड सब्सक्राइब माई चैनल एंड हिट द बेल आइकन, जिससे आपको मेरी नई वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिल जाएगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग।